कॉफ सिरप से मासूमों की मौत एक ऐसी त्रासदी है जो दिल को झकझोर देती है। ये न केवल एक स्वास्थ्य संकट है बल्कि हमारी व्यवस्था और जिम्मेदारी की कमी का भी दुखद प्रतीक है। मासूम बच्चों की जान का नुकसान हमें गहरे आत्ममंथन और तत्काल कार्रवाई की मांग करता है। यही वजह है कि एक एक कर राज्य कॉफ सिरप बैन करने जा रहे हैं। जैसे कि मध्य प्रदेश कोल्ड ड्रिप सिरप की जो बिक्री है उसके वितरण पर रोक लगा दी गई है। इसके साथ ही जो रिपोर्ट आई है उसमें ये बताया गया कि ये जहरीली केमिकल डाइथाइलीन ग्लाइकॉल इसमें पाया गया है। राजस्थान राज्य सरकार ने कई सारे कॉफ सिरप पर प्रतिबंध लगाए हैं। साथ ही डेक्स्ट्रोमेथोर्फन युक्त सिरप पर भी कार्रवाई की गई है। तमिलनाडु में 1 अक्टूबर से कोल्ड ड्रिप सिरप पर राज्य में बिक्री बैन है। बाजार से उत्पाद हटाने और उत्पादन बंद करने के निर्देश दिए गए हैं। केरल एक सतर्क उपाय के तौर पर कोल्ड ड्रिप सिरप की बिक्री और वितरण को निलंबित किया गया। महाराष्ट्र में कोल्ड ड्रिप सिरप पूरे राज्य में बैन है। एफडीए ने सर्कुलर जारी किया है। पंजाब में अभी हाल ही में पंजाब सरकार ने कोल्ड ड्रिप सिरप की बिक्री, वितरण और उपयोग पर प्रतिबंध लगा दिया है। उत्तर प्रदेश में भी यूपी सरकार ने कोल्ड ड्रिप सिरप पर प्रतिबंध लगा दिया है। कॉफ सिरप से छिंदवाड़ा में होने वाली जो मौतें हैं उसका सिलसिला थमने का अब नाम नहीं ले रहा। आज एक और मासूम की मौत हो गई और इस तरीके से छिंदवाड़ा में कॉफ सिरप के सेवन से अब तक 16 मासूमों की जान जा चुकी है। वहीं कुल प्रभावित बच्चों की जो संख्या है वो अब 20 तक पहुंच गई। छिंदवाड़ा में अभी तक 16 बच्चों की मृत्यु हो चुकी है। आज भी एक बच्चे की जेयूषा यदुवंशी की मौत की खबर है 12 साढ़े 12 बजे हमें मिली है और अब इस तरह 16 मृत्यु हो चुकी है। 3 कार्यपालक मजिस्ट्रेट जिसमें एक डिप्टी कलेक्टर भी है वो नागपुर में है, अलग अलग अस्पतालों में है और ये सतत संपर्क में है वहाँ के हॉस्पिटल मैनेजमेंट से। बच्चों का स्वास्थ्य परीक्षण दिखवा रहे हैं और उनको हर तरह की जो आवश्यकता है नीड्स है उनकी पूर्ति कर रहे हैं। देखिए, लगातार हो रही मौतों के बाद मध्य प्रदेश की मोहन सरकार अब फुल एक्शन में है। न केवल कार्रवाई कर रही है बल्कि दुकानों पर जो रेड है वो मारना शुरू किया। औषधि नियंत्रण विभाग और स्वास्थ्य विभाग की टीमों ने दवा की दुकानों पर छापेमारी शुरू कर दी। प्रशासन ने कई मेडिकल शॉप पर छापा मारा और फिर कई दुकानों को भी सील किया गया है। छिंदवाड़ा के साथ साथ इंदौर समेत दूसरे शहरों में भी छापेमारी हुई है और दवाइयों की जांच हो रही है। इंदौर के सीएमएचओ ने कहा है कि गुजरात की कंपनी की भी जांच की जा रही है। 2 अन्य कंपनियां जो गुजरात से संबंधित हैं और इंदौर में उनके स्टॉकिस्ट मौजूद हैं, उनके प्रोडक्ट्स को लेके भी हमें निर्देश दिए गए हैं कि इनके प्रोडक्ट्स को भी मार्केट से हटाया जाए। तो इन दोनों के जो भी स्टॉकिस्ट और डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं इंदौर में, इनकी लगातार हमारे ड्रग इंस्पेक्टर सर्च कर रहे हैं सुबह से लेके और इनके जितने भी प्रोडक्ट्स हैं इस तरह के उनको हम लोग सीज करने की कार्रवाई करवा रहे हैं जिससे इंदौर में इस तरह का कोई घटनाक्रम न हो। देखिए, छिंदवाड़ा में कोल्ड ड्रिप कॉफ सिरप ने 15 मासूमों की मौत के मामले में पूरे देश को हिलाकर रख दिया और इसी बीच श्रीसन फार्मास्यूटिकल की फैक्ट्री पर आधारित तमिलनाडु सरकार की 26 पन्नों की एक रिपोर्ट आई जिसमें चौंकाने वाली जानकारी सामने आई। सूत्रों के मुताबिक रिपोर्ट में बताया गया है कि कंपनी ने कॉफ सिरप के निर्माण में 350 नियमों का पूरी तरीके से उल्लंघन किया है। क्या कुछ है जरा वो बताते हैं। देखिए, कोल्ड ड्रिप में 350 से ज्यादा गंभीर उल्लंघन पाए गए हैं। 39 क्रिटिकल और 325 मेजर खामियां इसमें पाई गई। सिरप में 48.6% डायथलीन ग्लाइकॉल यानी डीजी पाया गया है। इसी बीच मध्य प्रदेश के खाद्य और औषधि प्रशासन ने 2 और कॉफ सिरप को बैन कर दिया है। दोनों ही सिरप में डायथलीन ग्लाइकॉल की जो बढ़ी हुई मात्रा है वो पाई गई है, ये रिपोर्ट कहती है। वहीं रिलाइफ और रेसिपी फ्रेश टीआर नाम के जो सिरप है वो भी बैन हुए हैं। दोनों में जो तय मानक है उससे ज्यादा डीजी पाई गई है यानी ग्लाइकॉल पाया गया। रिलाइफ में 0.616% और रेसिपी फ्रेश टीआर में 1.342% डीजी मिला है। कॉफ सिरप में डीजी के तय मानक केवल 0.1% की अनुमति के साथ मार्केट में आते हैं। अब इस मामले की गंभीरता को देखते हुए सरकार ने जांच के लिए एक स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम बनाई है और इसके साथ ही मोहन सरकार एक्शन में जुट गई और लगातार कार्रवाई इस समय हो रही है। शासन ने निर्देश हैं, 2-3 दिन से हम लोग लगातार कार्रवाई कर रहे हैं। जो निर्देश आ रहे हैं, जो के यहाँ हैं, कोल्ड ड्रिप सिरप यहाँ है वहाँ गए, तो हम लोग लगातार कार्रवाई कर रहे हैं। उच्च अधिकारियों को दे रहे हैं हम लोग प्रतिवेदन बना के। कल राव में गए थे, सिनकाम फार्मूलेशन पे गए थे और
डकाचिया में भी गए थे, रात में लगे रहे कि सैंपलिंग के लिए हम दस्तावेज देखने के लिए जो माल उन्होंने कहाँ दिया है वो सारे दस्तावेज देख रहे हैं और वहाँ से हम लोग जा रहे हैं आगे। एमपी में ड्रग कंट्रोलर को हटा दिया गया है। डेप्यूटी ड्रग कंट्रोलर और 2 इंस्पेक्टर निलंबित किए गए हैं। मध्य प्रदेश में एसआईटी का गठन हुआ है। कॉफ सिरप मौत मामले में एनएचआरसी सख्त है। एमपी और राजस्थान को भी इस पूरे मामले को लेकर के जो नोटिस है वो दिया गया है। नकली दवाओं की बिक्री पर जो है बैन हो, ये एनएचआरसी की तरफ से स्टेटमेंट है। कॉफ सिरप से जो मौत है उसका मामला अब सुप्रीम कोर्ट पहुंचा है। सर्वोच्च अदालत में एक जनहित याचिका दायर हुई है। पीआईएल दाखिल करने वाले याचिकाकर्ता ने मांग की कि पूरे देश में जानलेवा कॉफ सिरप प्रतिबंधित की जानी चाहिए। याचिका में कॉफ सिरप के सुरक्षित फॉर्मुलेशन की जो निगरानी है उसके लिए कमेटी गठित की जाए, ये मांग है। साथ ही सीबीआई की भी मांग इस पूरे मामले को लेकर के की गई है। उसमें एक प्रेयर है कि जुडिशियल एक्सपर्ट कमेटी कॉन्स्टिट्यूट की जाए ताकि ये इसकी व्यापक तौर पर फेयर एंड इम्पार्शियल इंक्वायरी हो। साथ ही में जो एफआईआर रजिस्टर की गई हैं और जो भी एफआईआर इसमें होनी चाहिए उन सब की इन्वेस्टिगेशन सीबीआई द्वारा की जाए, क्योंकि यह मामला सिर्फ एक कंसर्न स्टेट से नहीं है बल्कि कई स्टेट हैं। तो इस दवाई पर भी एक रोक लगाने की सख्त आवश्यकता है। रोक लगाने से कहना है कि जो मान लीजिए दवाई किसी फैमिली में मौजूद है तो सरकार को पब्लिक इंफॉर्मेशन जारी करनी होगी। एक व्यापक पैमाने पर बिलो लेवल तक पब्लिक अवेयर करना होगा कि इस दवाई का यूज ना करें, क्योंकि अगर यूज कर लिया गया तो कोई ना कोई अप्रिय घटना इस तरह की हो सकती है। अब इसी बीच केंद्र सरकार ने सभी राज्यों को अलर्ट कर दिया है। एडवाइजरी कर कॉफ सिरप का विवेकपूर्ण इस्तेमाल करने की बात भी कही है। सामान्य खांसी अपने आप ठीक हो जाती है, लेकिन सिस्टम की लापरवाही साफ है। ऐसे में सवाल उठता है कि जिम्मेदार कौन है? ये सिर्फ एक कारण नहीं है, हमारी हेल्थ केयर सिस्टम की पूरी नाकामी है। जरूरत इस बात की है कि सरकार तत्काल जांच कर सख्त से सख्त सजा का ऐलान करे।